मेरे हो रहा था बहुत ही ज़्यादा ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द, चक्कर, बॉडी पेन और मुझे कुछ भी बीमारी लगी हो खाने से सही हो जाती है, ठीक है। सबसे पहले घी में थोड़ा सा बेसन भून लूँगी मैं। उसके बाद अच्छे से बहुत 10-15 मिनट अच्छे से मंदी गैस पे भूनने के बाद मैंने अपने लिए कप ढूंढा है, क्योंकि मुझे खाने से ज़्यादा ना बर्तनों से प्यार है। मतलब कप अच्छा सा हो तो मेरा खाना भी मुझे अच्छा लगता है। उसके बाद मैंने थोड़ी सी काली मिर्ची ऐड करी है, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। चीनी डालो अपने हिसाब से, अच्छे से घोलो, फिर से ब्राउन होने दो, फूलने दो बेसन को। पानी डाल के अच्छे से अपने लिए शीरा बनाओ, इंजॉय करो। और इतना ज़्यादा बढ़िया बना था ना यार गाइस, मैं क्या बताऊँ, मेरी नाक वाक सब खुल गई थी इसे खाने के बाद। बस ध्यान रखना, खाओ इसको तो ढककर सो जाना एंड बहुत जल्दी आराम पड़ जाएगा। बाय।